बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू इंग्लिश विद एकराम। डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सेकंड ईयर, टुडे इट्स लेसन नंबर 2.2 पार्ट 2, ग्लोरी एंड होप, अ स्पीच बाय नेल्सन मंडेला, एंड इट इज़ पार्ट 2। आई हैव ऑलरेडी डिस्कस इन माय लास्ट वीडियो पार्ट 1 विकैबुलरी प्रोनंसिएशन एंड सम वेरी इंपॉर्टेंट MCQs, एंड टुडे आई विल डिस्कस सम मोर विकैबुलरी वर्ड्स, देयर प्रोनंसिएशन एंड इंपॉर्टेंट MCQs फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। आज की इस वीडियो में लेसन नंबर यूनिट नंबर 2, लेसन नंबर 2.2, टाइटल ऑफ द लेसन इज ग्लोरी एंड होप, और इसके राइटर है, इट्स अ स्पीच इज बाय नेल्सन मंडेला। द सेम प्रोसेस, फर्स्ट आई विल डिस्कस सम वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स विकेबलरी एंड देयर करेक्ट प्रोनंसिएशन, एंड देन आई विल डिस्कस सम MCQs। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। वर्ड नंबर 1, this is second half of lesson number 2.2, glory and hope. Word number 1 is chasm, chasm. Normally I have heard many people pronouncing this word as chasm. This is chasm. Exact correct pronunciation of this word is chasm, and chasm means a wide opening, a wide opening. In Urdu aap isse kehte hain shagaf, darar, aap khai ko bhi keh sakte hain, aap chasm aisa shagaf, darar, a wide opening, that is called chasm. Then the next word is emancipation. Emancipation means freedom, freedom from slavery, najat, liberty, that is emancipation. I think I have discussed this word in my in the last lesson, emancipation proclamation, wording thi last lesson mein. Then the next word is bondage. Bondage. Bondage means being slave, the slavery, the state of being slave, the state of slavery, ulami here. And the next word is covenant. Covenant. Correct pronunciation of this word is covenant. Covenant means a legal agreement, a muahida. Covenant, a legal agreement, jise hum Urdu mein kehte hain muahida. Right? The next word is interim. Interim. Interim kehte hain anything that which lasting period is a short time, that is to be lasted for a short time, jo kisi ek khas time ke liye, thode time ke liye hoti hai. Interim government bhi hoti hai, ubhuri hukumat, to 3 mahino ke liye kisi government ke jane ke baad interim government aati hai, jiska kaam sirf election karwana hota hai thode time ke liye, 3 months ke liye. To interim kehte hain for a short period, for a short time, that is interim. The next word is urgency. Urgency means of intense need, jiski bahut zyada ashyad zarurat ho, aisi cheez, aisa kaam jo jisko aapne bahut jaldi karna hai, aap jaldi aapne usse nibitna hai, that is urgency. Urgent se urgency. Then the next word in this part 2, second half of the lesson, glory and hope by Nelson Mandela, that is surrender. Surrender means to give up, to admit that I have been defeated. अपनी शिकस्त, अपनी हार मान लेना, हथियार डाल देना, give up कर देना, that is surrender. And the next word is elevated. Elevated means of high rank. Elevated, बुलंद, आला मुकाम पे, respected, distinguished, of high rank, किसी high rank पे होना, बुलंद जगह पे होना, बुलंद मुकाम पे होना, इज्जत वाला होना, that is elevated, बुलंद. Then bestow. Bestow. Bestow means to give something to somebody. किसी को कोई चीज़ अता करना, देना, अता करना, bestow. The next word is reconciliation. Reconciliation. Reconciliation means the act of removing hostility, enmity, सुलह करना, पुरानी बातें भूल जाना, पुरानी दुश्मनी, बोझ, बखीली, ऐसी कोई भी चीज़ है, मेलिशियस फीलिंग्स है, उसको ख़त्म करके नए सिरे से अपना ताल्लुक, कोई चीज़ स्टार्ट करना, सुलह करना, उर्दू में कहते हैं, दैट इज़ कॉल्ड रिकन्सिलिएशन. राइट, देन द नेक्स्ट वर्ड इज इनडिग्निटी. इनडिग्निटी मीन्स ह्यूमिलिएशन, इंसल्ट, शर्मिंदगी, बेइज्जती, डिसग्रेस, तोहीन करना किसी की, दैट इज़ इनडिग्निटी. And the last word of this lesson, lesson number 2.2, glory and hope, second part, second half, and the last word is skunk. Skunk is basically
an animal, a mammal, that ejects unpleasant smell, a sort of fluid which is having an unpleasant smell. ऐसा एक जानवर है जिसको जब वो अपने शिकार को देखता है, अपने शिकारी को देखता है, कोई शिकार करने आता है कोई जानवर या इंसान, तो वो अपने जिस्म से ऐसा फ्लूइड निकालते हैं जिसकी बहुत सख्त बदबू होती है, जिससे बंदा वो जानवर है वो चीज़ वो भाग जाती है. दैट इज़ कॉल्ड स्कंक. बड़ा वो ऑब्नॉक्शियस किस्म का, बड़ा मनहूस किस्म का इसको जानवर को समझा जाता है. तो नेल्सन मंडेला अपने अफ्रीकन जो नेग्रोज हैं उनके बारे में कहते हैं उनको हमें स्कंक ऑफ द वर्ल्ड समझा जाता था, दुनिया की ऐसी मखलूक जिससे बदबू आती है, नापसंदीदा मखलूक. तो दीज वर अ फ्यू वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स फ्रॉम विकेबुलरी पॉइंट ऑफ व्यू दैट आई हैव डिस्कस्ड, एंड यू माइट हैव लिसन टू माई प्रोनंसिएशन, एंड आपने कॉपी करना है मेरी प्रोनंसिएशन को भी, एंड इन विकेबुलरी वर्ड्स को फॉर द कॉम्प्रिहेंशन ऑफ द टेक्स्ट, फॉर लेसन कॉम्प्रिहेंशन, ताकि आपके MCQs तैयार करने में आसानी हो, आपको आपको शॉर्ट क्वेश्चन तैयार करने में आसानी हो. फॉर दैट पर्पज कॉम्प्रिहेंशन ऑफ द टेक्स्ट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट. आपको लेसन कॉम्प्रिहेंशन होगा तो आपको MCQs भी समझ आएंगे, आपको सेंटेंस समझ आएगा, आपको ऑप्शन समझने में आसानी होगी कि कौन सा ऑप्शन सूटेबल है, और फिर आपको शॉर्ट क्वेश्चन को समझना, उनका आंसर को समझना, टेस्ट को समझने के बाद वो चीज़ें आसान हो जाती हैं. तो अब आप वीडियो को पॉज करेंगे एंड यू विल स्किम द टेक्स्ट फॉर इंपॉर्टेंट MCQs, अंडरलाइन द MCQs, देन आई विल डिस्कस द MCQs. MCQ नंबर 1. Here MCQ number 6. I have already discussed 5 MCQs in the first half of the lesson, Glory and Hope. MCQ number 6. You have skimmed the text. On the basis of your skimming, your study, you are supposed to underline, you are supposed to choose the missing word yourself. आपने comment box में खुद लिखने जो आपकी समझ में जो missing words हैं. मैं बार बार इसलिए कहता हूँ कि कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होंगे जिन्होंने अभी ज्वाइन किया होगा, जिन्होंने अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया होगा, वो ये वीडियो भी देखे और इसके साथ साथ अपनी पिछली वीडियो जो सिलेबस जहाँ से स्टार्ट होता है आपकी सेकेंड ईयर इंग्लिश कोर्स की प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पर. आप चैनल पर जाएँ, प्ले लिस्ट पर जाएँ, सेकेंड ईयर इंग्लिश कोर्स. तो पहले पिछली वीडियोस आप एक तरतीब के साथ, एक सीक्वेंस के साथ, लेसन नंबर 1 से आप अपने साथ साथ तैयारी करते आएँ, नोट करते आएँ और अपने एग्ज़ाम की मुकम्मल तैयारी करें. आपके लिए गोल्डन चांस है, बहुत दफ़ा बता चुका हूँ. फॉर न्यू सब्सक्राइबर्स ये मैं दोबारा बता रहा हूँ कि आपके लिए गोल्डन चांस है कि आपके सेकेंड ईयर के मार्क्स जितने आप लेंगे, जो मेहनत, जो आपका वर्क सेकेंड ईयर को होगा, उसका रिवार्ड आपको फर्स्ट ईयर में भी मिलेगा. वही मार्क्स आपको फर्स्ट ईयर के मार्क्स पर दिए जाएंगे जो आपको वैसे ही प्रमोट किया है. तो सेकेंड ईयर के मार्क्स आपके जितने मार्क्स होंगे, जितनी आपकी मेहनत होगी, जो अपना हार्डवर्क होगा, उसका सिला आपको डबल मिलेगा. यानी फर्स्ट ईयर के जो मार्क्स हैं वो वही होंगे जो आपके सेकंड ईयर में होंगे. इसलिए दिस इज़ वेरी मच प्रेशियस टाइम फॉर यू, एंड यू आर अ वेरी लकी पीपल. लकी इन द सेंस दैट यू हैव अ गोल्डन चांस. आपके हाथ में फर्स्ट ईयर के जो मार्क्स हैं आपके हाथ में. सेकंड ईयर में मेहनत करें, एक साल बंदा मेहनत करता है, एक साल उसके अलग मार्क्स मिलते हैं, नेक्स्ट ईयर आपके साथ कोई बैड लक हो सकती है, कोई हार्ड लक हो सकती है. यहाँ आपको एक साल की मेहनत है, पिछले साल के लास्ट ईयर फर्स्ट ईयर के जो मार्क्स हैं वो आपको मुफ्त के मिलेंगे. तो एक साल में जितना आप जोर लगा सकते हैं, जितनी आप मेहनत कर सकते हैं, मेहनत करें. ये मैं इंग्लिश वाले से बात करूँ, दिस इज़ सम सॉर्ट ऑफ यू कैन से लक फॉर यू दैट आई हैव ऑलरेडी स्टार्टेड योर सिलेबस. आपके अभी क्लासेस, फिर कोरोना पेंडेमिक सिचुएशन, क्लासेस का भी सिलसिला थोड़ा सा कंटिन्यूटी के साथ नहीं होगा. हमारी क्लासेस ओवर क्राउडेड होती हैं, गवर्नमेंट स्कूल एंड कॉलेजेस में 20 से ज़्यादा स्टूडेंट को बुला नहीं सकते. 21 दिन 22 दिन 23 दिन, फिर एक जो आ जाएंगे वो 30 दिन बाद, मतलब वो रेगुलरिटी के साथ आपकी वो टीचिंग एंड लर्निंग नहीं पॉसिबल. एक मंथ है, दो मंथ है, इट डिपेंड्स ऑन पेंडेमिक सिचुएशन. लाना करेगा दोबारा अगर करना कैसे दे, तो फिर मतलब क्या सूरत हाल होगी, इट इज़ टोटली अनसर्टेनिटी. तो आपने इस आपके पास जो रिसोर्स है, ये आपके चैनल है इंग्लिश विद इकराम, अपने दोस्तों के साथ, अपने तमाम कॉलेज फेलो के साथ, अपने क्लास फेलो के साथ शेयर करें और अपनी तैयारी अभी से करें. तो ये आज मैं 2.2 पे आऊँ, दूसरा यूनिट ख़त्म होने को है. पहला यूनिट जो जिसमें दो लेसन एक पोएम, हर यूनिट में दो लेसन एक पोएम होती है, आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ के आए हुए हैं. तो तैयारी करें और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप अभी से अपने आप को तैयार करें. आपकी क्लासेस जैसे भी हों, आप साथ साथ अपनी रिवीजन, अपनी एग्ज़ाम प्रिपरेशन, वहाँ तो हम टेक्स्ट पढ़ाएंगे डिटेल से, इतना टाइम नहीं होता, इतना बंदा पढ़ा नहीं सकता. फिर एक जो कि जिस तरह मैंने बताया आपको कि एक शिफ्ट में 20 स्टूडेंट्स होंगे, फिर
फोर्थ स्टेज आ गया दोबारा लेसन, तो मतलब वो रेगुलरिटी, वो कंटिन्यूटी, वो मज़ा जो पहले हमारी क्लास में था वो नहीं होगा। आपने इस मौके को गनीमत जाना, दिस इज़ अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी फॉर यू, आप इससे बेनिफिट लें। देखें आपको हर डिफिकल्ट वर्ड, क्वेश्चन करें, पूछें जो चीज़ समझ नहीं आती, वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप क्वेश्चन करें। फिर मैं सेक्शन बी पे जाऊंगा, शॉर्ट क्वेश्चन इंशाल्लाह मैं सारे डिस्कस करूंगा, आपको शॉर्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के तरीके बताऊंगा, उसमें कितने लाइंस होने चाहिए, कितने सेंटेंसेस होने चाहिए। तो ये सारी बातें फॉर द न्यू सब्सक्राइबर्स। कम बैक टू एमसीक्यू नंबर 6। द मोमेंट टू ब्रिज द डैश दैट डिवाइड अस हैज कम। आपने स्किमिंग की, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज द मिसिंग वर्ड हियर, राइट इन द कमेंट बॉक्स। लिखें, लाजमी लिखा करें कमेंट बॉक्स में, अपना कमेंट दिया करें, अपना जो आपकी जो भी असेसमेंट है, जो आपकी चॉइस है, आपने क्या स्टडी किया, क्या देखा, एक प्रोसेस जो मैं बताता हूँ उसको फॉलो करें, तब आपको फ़ायदा होगा। द मोमेंट टू ब्रिज द डैश दैट डिवाइड अस हैज कम। वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड दैट आई हैव डिस्कस इन विकेबरी एज वेल। विकेबरी में वो वर्ड मैंने डिस्कस किए, दैट इज कैजम्स। द राइट ऑप्शन ओवर हियर इट्स कैजम्स। द मोमेंट टू ब्रेक द कैजम्स दैट डिवाइड अस हैज कम, राइट। द नेक्स्ट वन, नंबर 7, वी हैव एट लास्ट अचीव अ पोलिटिकल डैश। अगेन द सेम वर्ड दैट आई हैव डिस्कस इन विकेबलरी। जो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं वो मैं विकेबलरी में डिस्कस कर चुका होता हूँ। और जब आपकी विकेबलरी क्लियर है, आपके कॉन्टेक्चुअल मीनिंग आपको पता है, सेंटेंस को समझना, ऑप्शन चूज करना आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। वी हैव एट लास्ट अचीव्ड आर पॉलिटिकल इमेंसिपेशन। इमेंसिपेशन, आई हैव टोल्ड यू द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड इन विकेबलरी। तो इट इज़ वी हैव एट लास्ट अचीव्ड आ पोलिटिकल इमेंसिपेशन। अब आप खुद अपनी असेसमेंट करें कि आपने जो ऑप्शन लिखा था वो यही था जो सोचा था। लिखते तो आप नहीं है वैसे आमतौर पे, जो सोचा था वो यही है कि नहीं है। कम टू नंबर 8, वी प्लेज आवरसेल्व्स टू लिबरेट ऑल आवर पीपल फ्रॉम द कंटिन्यूइंग डैश ऑफ पॉवर्टी। अगेन, वी प्लेज आवरसेल्व्स, प्लेज मी टू प्रॉमिस ourselves to liberate me to free, आज़ाद करना all our people from the continuing dash of poverty. Again the word that I have discussed in vocabulary, that is bondage of poverty, right. The next word is dash is their reward. Very important line by Nelson Mandela. Dash is their reward. What is the reward of that people after a long struggle? That is freedom. Freedom is their reward. Right? And the last MCQ is, we understand it still that there is no easy way to. Again, a very important word. You can say the theme of the whole lesson. That's very important. And this kind of word in MCQs, in this kind of sentences, we understand it still that there is no easy way to again freedom, right. अब आपकी ये असेसमेंट थी, खुद आप असेस करें आपके इनमें से कितने ऑप्शंस ठीक थे, राइट। और अब दोबारा आप स्कैनिंग करेंगे, रीड द टेक्स्ट अगेन एंड अंडरलाइन दीज वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू योर सेल्फ, राइट डाउन इन योर नोटबुक, एंड देन टाइम टू टाइम आप इनको स्टडी करते रहेंगे। जब भी अभी भी स्टडी करें, दोबारा टेक्स्ट पढ़ें, कॉम्प्रीहेंशन आपकी विकेबलरी में डिस्कस कर चुके हैं, मुकम्मल लेसन को पढ़ें, और जो चीज़ समझना है, जो टेस्ट सेंटेंस समझना है, जो वर्ड समझना है आप पूछें। और ट्रांसलेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको एक सेंस, आपका कंटेक्चुअल मीनिंग, उसका मैंने आपको टेक्निक बताया थी, रीडिंग टेक्निक है कि ट्राई टू गेस द मीनिंग ऑफ द वर्ड विद द हेल्प ऑफ द नेबरिंग वर्ड्स। जो नेबरिंग वर्ड्स होते हैं उनमें जो एक आध मुश्किल जो मैं डिस्कस कर लेता हूँ, बाकी तो सिंपल वर्ड्स होते हैं, उनकी मदद से कोई लफ्ज़ आपको थोड़ा सा ऑकवर्ड लगे, अजीब लगे, मुश्किल लगे, तो आप उसका मीनिंग विद द हेल्प ऑफ नेबरिंग वर्ड्स खुद भी गेस कर सकते हैं। उस पैराग्राफ को कंटेक्चुअल मीनिंग की मदद से विद द हेल्प ऑफ नेबरिंग वर्ड्स खुद समझने की कोशिश करें, उसके बाद आप MCQs जो हैं वो उनकी प्रैक्टिस करें। और आल लेसन ख़त्म होने के बाद दोबारा देखें। नाउ इन द माय नेक्स्ट वीडियो आई विल डिस्कस नेक्स्ट पॉइंट 2.3, एंड देन यू नो एट द एंड ऑफ ईच यूनिट
आई गिव यू अ ग्रैंड टेस्ट. फिर एम सी क्यूज का, जो ये एम सी क्यूज का सेशन चल रहा है, पहले आई विल डिस्कस ऑल एम सी क्यूज ऑफ लेसन पॉइम्स एंड नॉवल. मुकम्मल क्वेश्चन नंबर वन एम सी क्यूज होता है, आपको पता है, मुकम्मल एम सी क्यूज डिस्कस करने के बाद देन आई विल मूव ऑन टू सेक्शन बी. तो अब नेक्स्ट जो होगा वो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आई विल डिस्कस द पॉइम, उसमें भी एम सी क्यूज होंगे. बाकी पैराफ्रेजिंग क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या है, ये मैं लास्ट पॉइम में डिस्कस कर चुका हूँ. सेक्शन बी में दोबारा डिस्कस करूँगा. मेरी वीडियोज़ को देखें, कंसंट्रेशन के साथ देखें, अपना काम समझें. दिस इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर यू. ये बार बार ये बातें मैं कर चुका हूँ कि आपके ये टाइम बहुत कीमती है. आपने 6-7 महीने ऑलरेडी यू हैव वेस्टेड. दैट्स नॉट बिकॉज ऑफ योर ओन, यू कैन से फॉल्ट, दैट्स बिकॉज ऑफ अ पेंडेमिक. बहरहाल आपने वो टाइम ज़ाया किया है. अब इस टाइम को आप भरपूर मेहनत करें. स्कूल भी इंशाल्लाह कॉलेजेस भी 15 से खुलने वाले हैं. वहाँ मैं आपको बता चुका हूँ क्लासेस उस तरह जो हमारी रूटीन थी उस तरह शायद 1 मंथ 1.5 मंथ 2 मंथ नहीं होगी. तो आप इस चैनल पे, दिस इज़ योर चैनल, इस चैनल की मदद से अपनी लर्निंग को कंटिन्यू रखें. अपनी तैयारी, अपनी जो क्वालिटी प्रिपरेशन आपको मैं करवा रहा हूँ, आप उसको जारी रखें और कोशिश करें कि आप मुकम्मल कंसंट्रेशन के साथ देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें. और अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब इट राइट नाउ, प्रेस द बेल आइकॉन सो दैट यू मेट द नोट मै गेट द नोटिफिकेशन ऑफ माई कमिंग वीडियोज़. दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच.